अस्सलामुअलैकुम। हाय गाइस, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक हो गए। तो भाई आज तो फिर से हमारे आ गए मजे। ओके भाई, आज तो हम जा रहे हैं जैन भाई के मामू का कैटल फार्म है लांडी में। वहाँ पे जा रहे हैं, विजिट करने। वहाँ पे हम देख भी लेंगे, स्टोरी सुना देंगे आपको ब्लॉग के अंदर ही करा क्या लोगों ने मेरे साथ। तो चलिए आज के लोग यहीं स्टार्ट करेंगे, तो लेट्स स्टार्ट। भाई हम लोग तो जा रहे हैं आज मंडी के लिए। जैन भाई के मामू हैं, उनका कैटल फार्म, तो हम लोग वहाँ जाएंगे। कयान भाई ना रो रहे थे भाई, मुझे वहीं जाना है। आपको पूरी स्टोरी बताएंगे वहाँ जाकर, ठीक है। और अभी हमारे साथ सारे में मिट्टू है, मैं मुझे वो जानते ही होंगे। रही है ये रैयान भाई का ब्लॉग है, तो मैं बना रहा हूँ। अभी बाकी रैयान बनाएगा, बाकी आशिर है। और आज हम लोग जा रहे थे अपनी गाड़ी। मौसम अच्छा हो रहा है लेकिन गर्मी बहुत। तो ये आशिर है, आशिर सलाम तो ये जैन भाई है भाई, और ये सारे मज़ा आ रहा है तुरमान भाई, मैं मज़ा आ रहा है भाई। जैन भाई के मामू के जो बड़ा है वो लड़की है। तो भाई कल क्या करा आप लोगों ने मेरे साथ? तुम्हारे साथ भाई इन लोगों ने मेरे साथ किया ये हमने सबने बताया लांडी जाना है। मैंने बोला भाई तुम लोग चले हो, उसको कर ले रही है। अब ये बोलता तुम लोग लांडी जा रहे हो, नहीं हम लोग मंडी आ रहे हैं। फिर हमने कर दिया ब्रैंक, लांडी ओवर आएगा, हमने पसंद भी कर दिया। अब जा रहे देखिए क्या होता है। रो रहा था बेचारा। तो भाई इन लोगों ने बोलता रहा, रो रहा मैं एंड तक। मैं बोला, बाबा ने बोला चलो तुम्हें सुबह लेकर चले जाएंगे। मैंने बोला चलें ठीक है चलता है। फिर भाई पता है मुझे इस तरह चला, ये लोग लांडी आ रहे हैं। शेख भाई जो है ना बोल रहे थे, मेरे बड़े भाई हैं, वो बोल रहे हैं कि मैं लेकर नहीं आऊँगा। वो बोल रहे हैं मंडी जा रहे हैं हम दोस्तों के साथ, दोस्तों के साथ मंडी जा रहे हैं। तो फिर मैंने बोला अच्छा भाई चलो सही है। वो मेरे कदम को शेख भाई कॉल कर रहे हैं गली में खड़े हुए, हेलो आ जाओ लांडी आ रहे हैं। ये तो सच में लांडी जा रहे हैं। तो फिर मैं मुझे पता चला, फिर मैंने रोया लेकिन पापा ने बोला मैं सुबह लेकर जाऊँगा। मैंने बोला चलें ठीक है। हम लोग आपसे भाड़े में मिलेंगे, शॉप्स वगैरह भी दिखाएंगे। फिर हम आपसे भाड़े का बजट भी करोगे। और कल ये लोग जो गए थे ना मुझे छोड़ के, जानवर बजट करके आए भैया अकेले भाई। वाह, अब देखते हैं ये लोग क्या पसंद करके आए, देखता रहेंगे वहाँ जाके आपको। और अगर नहीं वो हमें समझ आया तो हम दूसरे भी दिखाएंगे भाड़े में मिलेंगे। इसके कितने बोल रहे हैं भाई? 2.5 लाख फाइनल। 2.5 लाख फाइनल है भाई। ये यार सारे शरीफ हैं माशाल्लाह से। ये पीछे खड़ा हुआ ब्राउन, ये माशाल्लाह 2.5 लाख रुपए उसके फाइनल बोलना है। इससे ज़्यादा और ये भी ले लिया, ऐसे ही ले लिया। वाह भाई वाह, चलो आगे चलते हैं। यार हम तो ब्लॉग में आते रहते हैं। आज हम रैयान भाई के साथ थोड़ा बना रहे हैं। रैयान ने बेचारा बहुत बोर हो रहा था यहाँ। चलो आओ भाई हमारे नीचे की तरफ आ रहे हैं, नीचे कोई गिर जाएंगे माशाल्लाह। पता नहीं क्या। और दरवान भाई ये सारे भाई खड़े हुए गाय के पास। ये भाई ऐसे ढलान बनी हुई बंदा के लिए। वाह धक्के दे लो तुम पहले। ये भाई प्यार कर रहे हो, फुल मार रहे हो भाई। ये पूछो भाई दो आदत ना लो भाई। हमारे साथ तो सीन हो गया, ये तो बिक गया। हाँ बिक गया है। तो भाई यहाँ भी खड़े हैं, यहाँ भी खड़े हैं। यहाँ पे थोड़ा खूबसूरत नहीं है। अब जब वहाँ जाएंगे असल तो वहाँ देखेंगे। यहाँ तो अभी हम ऐसे रुके हैं। ये बहुत शरीफ है माशाल्लाह भाई। ये 2 दांत है, इसके 81 मांगना है। तो भाई हम लोग तो आ चुके हैं, अभी एंटर नहीं हुए कि मामू का कैटल फार्म में। अभी इन लोगों ने पहले भी उनसे पहले एक बाड़ा देखा था, उसके अंदर इनको पसंद आया था, तो अभी वहीं जा रहे हैं हम लोग। और दुरवान भाई कैसा फील हो रहा है? और टाड़ा हुआ चल रही है। और ये वाला है बाबा वगैरह सौदा करता बोल 25,000। अरे
नहीं करो। ओ भाई ये लोग बावले हैं भाई, काट लेगा। तो बाबा वगैरह अभी गाड़ी लेने गए हुए हैं, बाबा आए फिर हम अंदर जाएंगे। वो पता नहीं कहाँ रहेगा, हमें बोला तुम पैदल पैदल चलो आगे ही है, अब पता नहीं कहाँ रहेगा। पहले उनका वेट करते हैं फिर अंदर जाएंगे, उसके बाद तो भाई हमारे साथ हो गया सीन। हुआ कुछ यूँ सीन, बाबा का इंतज़ार करते करते वहाँ पे इतनी देर हो गई, फिर बाबा वगैरह आए, बाबा और बाबा के दोस्त आए, फिर हम गए अंदर। तो अंदर गए तो जन्मा ने ढूंढा, उन्हें पहचाना क्योंकि रात के टाइम वो बाहर कर देना सब गाय वगैरह को, तो और दिन के टाइम वो अंदर ले आते। तो जन्मा ने जब पहचाना तो फिर हमें पता चला, तो हम लोगों ने जल्दी जल्दी में मतलब फिर मैंने अंदर जाके व्लॉग ही नहीं बनाया, बाहर बोलना तो दिखाऊंगा, अंदर जाके व्लॉग ही बनाना भूल गया भाई। वाह ये भी अच्छा था। तो फिर वो जानवर हम लोग बाबा ने देखा, इतना कोई खास रिस्पॉन्स नहीं दिया, फिर हमें वहाँ पे एक और पसंद आया था उसी बाड़े में, तो लेकिन वो भिक्षु वाला। फिर हम लोग बाहर आ गए, हम लोग बाहर आए, हम लोग फिर जन्मे के मामू के बाड़े निकले हुए। बस यही सीन हुआ हमारे साथ, बट सीन होते रहते हैं। जैसा कि मैंने आप लोगों को व्लॉग में बताया कि कल मेरे भाई कजन्स वगैरह सब गए थे, तो इन लोगों ने रात में जो गए थे मुझे छोड़कर, उन लोगों ने शॉर्ट्स वगैरह लिए थे तो वाले जानवर के, जो इन लोगों ने पसंद करा। तो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ व्लॉग के अंदर, तो आप लोगों को दिखे। तो भाई हम तो आ चुके हैं जन भाई के मामू का पेट्रोल पंप में। ये हमारे साथ विक्टर भाई सकते हैं, अब्दुलरहमान भाई। तब देखते हैं आपको यहाँ का विजिट कराएंगे और जानवर भी पसंद आएगा। तो भाई बहुत बढ़िया ये माशाल्लाह भाई, इसके 8 लाख बोल रहे हैं। ये माशाल्लाह इन लोगों ने पसंद करा था, बहुत प्यारा है, बहुत प्यारा जानवर है, बहुत प्यारा है यार। कितने बोल रहे हैं जन भाई इसके, कितने बोल रहे हैं? 2.5 लाख रुपए। याद आया पर 2.5 लाख रुपए बोल रहा है। ये भी बहुत प्यारा है माशाल्लाह। आगे नहीं वाला खुलवा रहे हैं ये जैन भाई, ये जैन भाई ये जैन भाई खोल रहा है। मेरा खुदा है भाग रहा है ये। मुझे भी दे। मैं मजाक तो किया। बांध दो भाई, इसके बोलना है ये वाला है इनका, और एक ये वाला है माशाल्लाह। हटो भाई हटो, ये माशाल्लाह से, और एक ये पीछे खड़ा हुआ बड़ा, पीछे जा नहीं सकते लेकिन माशाल्लाह से ये 3 काटेंगे, ज़िबा करेंगे मतलब। ये तो हमने आपको दिखाई दिया माशाल्लाह 8 लाख। यहाँ दुर्गन में आपको बताना पड़ेगा, आपको मज़ा आ रहा है, सारे मज़ा आ रहा है, अच्छे मज़ा आ रहा है, मज़ा आ रहा है। इसके मांग रहे हैं 5 लाख, तो सारा यहाँ खड़ा होना। और ये 6 लाख माशाल्लाह, बहुत प्यारे जानवर है भाई। ओए होए ओए होए ओए होए ओए भाई, ले गया ले गया ले गया ले गया ले गया। पीछे हो जाओ पीछे हो जाओ पीछे हो जाओ, भागो भागो भाई। यहाँ खड़ा हुआ है ऊँट, हम लोग अगले बड़े में आए यहाँ भाई। यहाँ ये लोग बोल रहे हैं, यहाँ खड़ा हुआ था 2-3 खड़े हुए थे, आएंगे दिन में समझ रहे थे बिक गया, लेकिन आएंगे अभी, आएंगे देख कर आना। बहुत प्यारा माशाल्लाह। ये वाला 25 लाख भाई, ये जो खड़ा हुआ है ना ये 25 लाख का है। तो भाई हमारे साथ तो ये सीन, लेकिन हमें मज़ा तो बहुत आया।
और अब्दुल में मज़ा आया हमको भाई, मज़ा तो सबको आया, फाइनली हम लोग अब जा रहे हैं घर। थोड़ी सी ख्वारी ये हुई, इन लोगों ने जानवर पसंद करा था, हमने आपको व्लॉग में भी दिखाया। इन लोगों ने जानवर पसंद करा था, वो जो है ना बस वो वाला सीन हो गया कि वो जानवर आप लोग बोलेंगे बिक गया, लेकिन नहीं बिका, वो हमारी ट्रेन से थोड़ा बाहर हो गया। तो अब हम देखते हैं, अब यहीं से सौदा करेंगे, दूसरे जानवर है तो इसी का बनाएंगे थोड़ा, या तो दिखता है बाद में शराब बोर्ड की मंडी से लें, तो हम अपने घर पे मिलेंगे। भाई मज़ा आया, मज़ा यार, ऐसा नहीं हुआ, मज़ा तो आया। जाना पसंद आया ना, उसके बाद मामूला मोबाइल से देखिए इसमें क्या सीन होता है, जाना होता है। इंशाल्लाह मैं लेकर आऊँगा जाना। ये हमारे जैन भाई थोड़ा सा काम दिखाएंगे, अगर इन्होंने कर दिया ना तो फिर मज़ा आ जाएगा। और सारे मज़ा आया, आखिर मज़ा आया, फाइनली क्या होता है ये, मेरा हम आपको घर में मिलते हैं। भाई आशिर रो रहा है, क्या हुआ भाई ये बोल रहा है कि बाबा को चाय बनाना के मानो ना कर, कल आएगा तो हम खिलाएंगे। फिर मैंने डांट दिया तो वो बोल रहा था नहीं खिलाए, फिर मैंने थोड़ा डांटा तो वो रोना। आशिर अस्सलाम वालेकुम कर दो, आशिर का हुआ है खून खराब, अभी हम घर उधर आएंगे उसके बाद फिर मिलेंगे। तो भाई हमारे साथ आज ब्लॉग में हो गया सीन कुछ ऐसा हुआ कि ऐसे ही बैठे हम लोग थोड़ी सी ख्वारी हो गई, तो मैंने बाबा से बोला बाबा लेना है इसे, सीधा सराफपुर चलते हैं मंडी। तो मंडी चलते हैं, तो बाबा ने बोला बस तुम्हारी सुन लिया, बस घर चलो। मैंने लगा यार मेरे कहने पे कहते हो तो आंटी, मैंने बोला यार चलो खैर, बस एक जगह तो ले गए ना। फिर मैं चुप हो गए, हम लोग बैठ गए। अब जो है ना हम लोग गए, बस फिर जो है ना हम लोग ऐसे होटल पे बैठे, ऐसी बात है मंडी से आ रहे हैं चाय तो पियेंगे, हम लोग बैठे होटल। बाबा ने ऐसे बोला चले सराफपुर, सबने बोला वही चले। तो बाबा ने बोला चलो सही है। अब हम लोग मगरिब की नमाज़ पढ़ने के लिए मस्जिद में रुके, वापस आए तो गाड़ी थोड़ी गर्म हो रही थी। तो अब जैसे हम गाड़ी में बैठे सबको गर्मी लगनी शुरू हो गई। बाबा ने बोला एसी ऑन करा, तो फिर बाबा ने बोला यार अब सो रहा है, वैसे भी गर्मी हो रही है, तो बस हम घर चलो सराफपुर बाद में आएंगे, हम फुल कौन के व्लॉग बनाएंगे, ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन हमारा सब प्लान फेल हो गया। तो अब इंशाल्लाह बहुत जल्द जानवर लेकर आ जाएंगे। तो चलिए अब हम आगे मिलेंगे आपको। तो भाई उम्मीद करता हूँ आप लोगों को आज का मेरा व्लॉग पसंद आएगा, तो व्लॉग को लाइक करें, आप लोग कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब लाजमी कर दिएगा और बेल आइकन लाजमी प्रेस कर दें। तो भाई अल्लाह हाफिज़।